ये मेरा नाम है मोहम्मद और मैं जॉब करता था कर्नाटक में, और वहाँ पे तकरीबन कई साल से काम कर रहा था। रेगुलर हल्का फुल्का पेन होता था, लेकिन अभी रिसेंटली 1-1.5 महीना पहले हैवी वेट उठाने की वजह से जो है ना, L5 और S1 की जो डिस्क थी मेरी बल्ज होके बाहर निकल गई थी, जो कि पूरी नस को प्रेस कर रही थी। और मेरा जो ये टांग है ये पूरा वाइब्रेट जैसा कि मतलब सुन्नी जैसी हो गई थी, हिला भी नहीं पा रहा था मैं, इतना जैसे कि जान ही नहीं है, क्योंकि डिस्क ने जो नस थी ना बैक की वो बहुत ज़्यादा ही बंद कर दी थी। पहले मैं सोचता था कि खड़े होने की वजह से शायद कंप्रेशन आ रहा है, लेकिन जब मुझे पता चला कि ये बैक बोन की वजह से भी प्रॉब्लम होती है, तो मैंने डॉक्टर साहब का फ़ोन वोन किया और पता निकाला। आने के बाद में जब MRI कराई, उसमें पूरा क्लियर दिखाई दे गया था मेरा कि L5 और S1 की डिस्क जो है वो बल्ज करके बाहर निकल गई।